ओह नो वो जानते हैं मैं आ जाओ भाई। ये खूबसूरत मौसम आप राजधानी शिमला का देख रहे हैं और अगले कुछ दिनों तक इस तरह का ही मौसम हिमाचल प्रदेश में रहेगा, जिसको लेकर ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। यानी अगले 3 दिन तक हिमाचल प्रदेश में कुछ ज़िलों में भारी बारिश की संभावना है, जिसमें आपका बिलासपुर, हमीरपुर, मंडी, सिरमौर, सोलन और कांगड़ा का जो ज़िला है यहाँ पर भारी बारिश जो है वो रहेगी अगले 2-3 दिन। इसको लेकर ऑरेंज अलर्ट है और ये मौसम देख सकते हैं आप राजधानी में किस तरह से शिमला में धुंध का आगोश जो है वो आपको साफ तौर पर नज़र आएगा और इसको एंजॉय करते हुए भी लोग आपको यहाँ पर नज़र आएंगे।